देख झिंगना भगवान एकदम मौसम बना ले हैं, बारिश हो ही वाली बा। और जहाँ बारिश है आम एक नंबर के पकियाँ और चुईहे बढ़िया बढ़िया। चल के खाई जाई दवाई खूब। 4 दिन बाद तो सर के खत्म हो जाई। 4 दिन खाई जाई बढ़िया से। करे सारा तसला ले कहाँ जाते भागत की पता नहीं। चल दिखल जाए। करे साले ये तसलवा ले कहाँ भागा आए है? अरे चाचा हम भी नहीं आए हैं, आंधी आने वाली हो। आंधी आने वाली है? ए झीना जल्दी तिरपाल लेकर आओ, बिछा खुला हम अपने गिरे। तो हम कभी तिरपाल जाते बताओ। घंटा बीन गया तू बाबा जी के। हम हो जाते तिरपाल लेकर। ला तिरपाल जल्दी।